नमस्कार दोस्तों, मैं नीमा बोरा स्वागत करती हूँ आप सभी का। आपका अपना यूट्यूब चैनल योग ही जीवन है। दोस्तों, आज हम बात करते हैं बदलते मौसम में बुखार, खांसी, जुकाम, फ्लू जैसे बीमारियों से कैसे बचाव किया जाए। इस मौसम में अक्सर लोगों की तबीयत खराब हो जाती है। बुखार, खांसी, जुकाम, फ्लू जैसी बीमारियों से ग्रसित हो जाते, क्योंकि इस मौसम में शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। इस मौसम में जीवाणु सक्रिय हो जाते तथा आप वायरस की चपेट में आ जाते हैं तथा पहनावे और खाने पीने से लेकर सभी चीज़ों पर ध्यान देना होता है। खासकर इस मौसम में बच्चे और बुजुर्गों को ज़्यादा परेशानी होती है। तो दोस्तों, आज मैं बताने वाली हूँ आपको कुछ लाभकारी योगा अभ्यास जिससे आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। इन अभ्यासों से आपको बदलते मौसम में होने वाली बीमारियों के लिए काफ़ी मदद मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम करके दिखाते हैं सूर्य नमस्कार। सूर्य नमस्कार से हमारी सूर्य नाड़ी क्रियाशील हो जाती है, जिससे आपके शरीर में भरपूर मात्रा में ऊर्जा मिलती है। तो अगर आपने आसनों में सूर्य नमस्कार नहीं किया और प्राणायामों में कपालभाति नहीं किया और ध्यान में आपने विपासना नहीं किया, तो समझो हमने कोई भी योग नहीं किया। तो सूर्य नमस्कार से क्या होता है, हमारे बॉडी के 8 सिस्टम जो होते हैं वो एक्टिवेट होते हैं। सूर्य नमस्कार के 12 स्टेप हैं और 12 स्टेप करने के बाद हमारा एक चक्र पूरा होता है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम प्रणाम आसन करेंगे। फिर सांसों की गति नॉर्मल रहेगी। दोनों हाथ ऊपर जाएंगे, सांस भरते हुए, सांस छोड़ते हुए नीचे, सांस भरते हुए बायां पैर पीछे जाएगा, सांस छोड़ते हुए दोनों पैर पीछे, एड़ी पंजा जमीन पे, घुटना और चेस्ट ठुड्डी जमीन पर, साष्टांग आसन, नॉर्मल गति सांसों की, भुजंग आसन, सांस भरते हुए, सांस छोड़ते हुए रिपीट पर्वत आसन। जो पैर पीछे गया वही आगे आएगा, हस्त संचार आसन, दोनों पैर आगे, पाद हस्तासन, सांस भरते ऊपर, ऊर्ध्व हस्तासन और प्रणामासन। ये एक चक्र हमारा पूरा हुआ। अब इसी को हम दूसरी बार करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। सूर्य नमस्कार को आपको लगभग 12 बार डेली का करना है। सुबह के टाइम आपको कोई भी वायरस, कोई भी डिजीज आप पे हावी नहीं हो सकता है, क्योंकि सूर्य नमस्कार एक संपूर्ण व्यायाम है। अब दूसरा आसन मैं करके दिखाती हूँ, सेतुबंध आसन। सेतुबंध आसन करने से हमारा शरीर का ताप तत्व संतुलित रहता है, जो इस मौसम में वायरस जैसे बीमारियों के लिए काफ़ी मदद करता है। सेतुबंध आसन के लिए हम सबसे पहले पीठ के बल लेट जाएंगे। दोनों पैरों को हम घुटने से मोड़ते हुए अपने नितंब के पास टिका देंगे। थोड़ा सा फासला पैरों के बीच में, दोनों पैरों के टखने को अपने हाथों से पकड़ लेंगे या पास में टिका देंगे। अब सांस भरते हुए हम अपना पूरा शरीर ऊपर की तरफ उठाएंगे। पूरा वेट हमारा शोल्डर पे आएगा। इस आसन में हम 15 सेकंड तक होल्ड करेंगे, सांस छोड़ते हुए नीचे आएंगे। फिर एक बार और करेंगे इसी आसन को। सांस छोड़ते नीचे। इस आसन को लगभग हम
5 बार डेली मॉर्निंग में करेंगे। तो तीसरा आसन मैं करके दिखाती हूँ आपको, पश्चिमोत्तान आसन। पश्चिमोत्तान आसन के लिए सबसे पहले हम दंड आसन की स्थिति में बैठ जाएंगे। दंड आसन की स्थिति में आएंगे हम, और कमर गर्दन सीधी, हाथ हमारे दोनों घुटनों पे रहेंगे। और सांस भरते हुए हमने दोनों हाथ ऊपर उठाए और सांस छोड़ते हुए नीचे हमारी कोहनी जमीन से अंगूठा पकड़ते हुए माथा घुटने से लगाएंगे। सांस छोड़ते हुए वापस आएंगे हम। इस आसन को भी आप 5 बार डेली का करेंगे। और इस आसन से क्या होता है, हमारे शरीर को भरपूर मात्रा में ऊर्जा मिलती है, गर्माहट मिलती है, और जो इस मौसम में, ठंडी के मौसम में काफ़ी मदद मिलती है। तो दोस्तों, आपको मैंने 3 आसन करके दिखाए, एक सूर्य नमस्कार और पश्चिमोत्तान आसन और सेतुबंध आसन। अब इनके साथ आपको 2 प्राणायाम करना बहुत ही ज़रूरी है। उन 2 में से सबसे पहले मैं भस्त्रिका प्राणायाम करके दिखाती हूँ। भस्त्रिका प्राणायाम करने से हमारा शरीर का तापमान बढ़ जाता है और शरीर का प्राण का स्तर भी ऊंचा हो। इस प्राणायाम को करने से आप ऊर्जावान महसूस करने लग जाएंगे। यह प्राणायाम हमारे लंग्स के लिए बहुत ही लाभकारी प्राणायाम है। हमारा कैसा भी इन्फेक्शन लंग्स में हो, कैसा भी वायरस हो, तो इस प्राणायाम से ठीक होता है। तो इसको कैसे किया जाता है, सब किसी भी हम आसन में बैठ जाते हैं और स्पाइन कोर हमारा सीधा रहता है, हाथ हमारे किसी भी ध्यान मुद्रा में रखते हैं। अब हमें क्या करना होता है, इसमें केवल सांसों को लंबा खींचना और छोड़ना। सांस डायफ्राम से लेना होता है। पेट में कोई भी क्रिया, ना तो पेट फूलेगा ना ही सिकुड़ेगा। आप पसलियों से सांस को भरेंगे और छोड़ेंगे। जितनी देर हम लेने में लगाएंगे उतनी देर हम छोड़ने में भी लगाएंगे। तो आप देख लीजिए कैसे करते हैं। हमने 2.5 सेकंड में सांस को लिया और 2.5 सेकंड में छोड़ा। यही क्रिया हमारी 5 मिनट लगातार करते रहेंगे। इसको करने से हमारे लंग्स की कोई भी प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाती है। तो अब दूसरा प्राणायाम मैं करके दिखाती हूँ आपको, कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम से हमारे इंटरनल ऑर्गन्स एक्टिवेट होते हैं, हमारे आंतरिक अंगों की सफाई होती है, जो बीमारी को रोकने के लिए बहुत ही मदद करता है। तो कपालभाति से हमारे चेहरे पे भी चमक रहती है, चेहरे की प्रॉब्लम ठीक होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहता है। और इसको करने के लिए किसी भी हम आसन में बैठ जाएंगे सुविधापूर्वक। वही हाथ हमारा ध्यान मुद्रा में रहेगा, स्पाइन कोर सीधा रहेगा। केवल हम सांसों को बाहर छोड़ने की क्रिया करेंगे, सांस लेंगे नहीं। ऑटोमेटिकली हमारी बॉडी में ऑक्सीजन चला जाएगा। दोनों नासिकाओं से हम सांस को बाहर छोड़ेंगे झटके के साथ। जब हम सांस बाहर छोड़ेंगे हमारा पेट अंदर जाएगा और हमारे नाभि पे भी झटके लगेंगे। तो कैसे करना है, जब हम सांसों को बाहर छोड़ते हैं अपने फेस पर बिल्कुल भी सिकुड़न पैदा नहीं करनी है। काफ़ी लोग क्या करते हैं, जैसे कपालभाति करने लग जाते हैं या भस्त्रिका वगैरह करने लग जाते हैं, पूरा फेस को एकदम से सिकुड़ लेते हैं, नाक, माउथ। तो ये एक्टिविटी नहीं, बिल्कुल स्मूथली करना है आपको, बिल्कुल धीमी गति से। तो कपालभाति को आप 1 सेकंड में 1 स्ट्रोक लगाए। जो स्वस्थ व्यक्ति है या जिसको कोई प्रॉब्लम है, हार्ट की प्रॉब्लम, हाई ब्लड प्रेशर या किसी की सर्जरी पेट की 6 महीने से पहले हो रखी है, या माताएं बहनें प्रेगनेंसी के दौरान, पीरियड के दौरान कपालभाति प्राणायाम ना करें। दोस्तों, इसके बाद आपको क्या करना है, रात को सोते वक्त आपको 1 गिलास दूध में चुटकी भर हल्दी डाल के डेली का पीना है। तो
हल्दी एंटीबायोटिक होती है और आपको बहुत मदद करेगी वायरस जैसे डिजीज़ के लिए, तो इसको डेली का आपको पीना है। तो दोस्तों हमारा चैनल देखते रहिए, योग ही जीवन है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट शेयर कीजिए। आज की वीडियो को मैं यहीं पर ही विराम देती हूँ। फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नया लेके। धन्यवाद।